नोएडा में बने इन दो ट्विन टावर्स को क्यों गिराया गया, इनको गिराने के पीछे की असली वजह क्या थी और इन टावर्स को किसने बनवाया था, यह जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इन ट्विन टावर्स के मालिक आर के अरोड़ा हैं। आर के अरोड़ा की कंपनी सुपरटेक ने इन टावर्स को बनाया था। अब बात आती है कि आखिर इन टावर्स को क्यों गिराया गया। इन्हें गिराने के पीछे की असली वजह यह है कि ये टावर्स अवैध रूप से बनाए गए थे। इन टावर्स की ऊंचाई कुतुब मीनार से भी ज्यादा है, जिसमें एक टावर 103 मीटर और दूसरा टावर 97 मीटर ऊंचा है। सालों से चल रहे इस मसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने 28 अगस्त दोपहर 2 बजे इन टावर्स को गिराने का फैसला लिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इन टावर्स को गिराने की तैयारी होने लगी। दोनों टावरों की दीवारों और खंभों में 3700 किलो विस्फोटक लगा दिया गया और धमाका होते ही महज 9 सेकंड में ये दोनों टावर धराशायी हो गए।